بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اقرأ بسم ربك الذي خلق. پڑھو اے نبی اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق. جمے ہوئے خون کے ایک لوتھڑے سے انسان کی تخلیق کی. اقرأ وربك الاکرم. پڑھو اور تمہارا رب بڑا کریم ہے. الذي علم بالقلم. جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا. علم الانسان ما لم يعلم. انسان کو وہ علم دیا جسے وہ نہ جانتا تھا. السلام علیکم. وی اسٹارٹ اور کلاس ود دی نیم آف اللہ ہو از دی موسٹ بینیفیشنٹ اینڈ مرسیفل. دس از کلاس 5 اینڈ دی پیریڈ از انگلش لینگویج ٹیکسٹ E1. دس از ویڈیو نمبر 2 اینڈ ویک نمبر 3. So, as you know very well that in the last video in week number 1, we had started our unit number 13, which name was Grace Darling, and we read this chapter, and I have explained you clearly, and I hope you have you must have understood nicely. And after that, we talked about some topics and exercises related to the chapter, which was words meaning MCQs and comprehension 1 and comprehension 2. Okay, and but in this week the chapter is still continue, and we will start this chapter with reading again. But the topics which are going to discuss today, and that are for the topics like vocabulary and spelling and class writing. Okay, but before starting the topics, first we will read the chapter again, and the reason is to reading again that you should be perfect in reading, and I will summarize the story again so that you must have understand the story clearly. Okay, and first of all I would like to read the I would like to summarize the story, and I will tell you that who is Grace Darling and what did she do and what is the story. Grace Darling jo hai wo ek bahut brave girl thi, and she was 22 years old when the this incident happened. Forfar Shire ka jab accident hua ya uska jo bhi ye incident pesh aaya tha us waqt Grace Darling she was just only 22 years old, and wo jo hai 24th नवंबर 1815 में पैदा हुई थी, और इसके जो फादर थे मिस्टर विलियम डार्लिंग वो लाइट हाउस कीपर थे. ठीक है, और जो लाइट हाउस था वो एक समंदर के किनारे पर मौजूद था, और उसके जो फादर थे वो वहाँ पर लाइट हाउस कीपर थे. तो जब ग्रेस डार्लिंग 10 साल की थी तो उसके फादर और ग्रेस डार्लिंग जो है वहाँ पर शिफ्ट हो गए. उसके बाद ये जो इंसिडेंट हुआ फोरफर शायर का, ये 1838 में पेश आया था, और फोरफर शायर का जो इंसिडेंट पेश आया था वो पेश आया था उसके इंजन के स्टॉप होने की वजह से, इंजन के बंद होने की वजह से. और फिर जब इंजन बंद हो गया तो जो फोरफर शायर जो शिप थी उसने डूबना शुरू कर दिया, और जैसे ही शिप ने डूबना शुरू किया और उनके जो पैसेंजर्स थे उन्होंने बाहर आकर या छलांग लगाकर जो वहाँ पर रॉक्स थे जितने भी पथरीला एरिया था वहाँ पर चिमटना शुरू कर दिया. और चूंकि ग्रेस डार्लिंग वहीं करीब ही लाइट हाउस में मौजूद थी, तो जब उसने अपनी विंडो से बाहर झांका और देखा कि कुछ लोग वहाँ पर रॉक्स पर मौजूद हैं और वो बहुत ज़्यादा खौफजदा हैं, तो ग्रेस डार्लिंग ने ये डिसाइड किया कि वो अपने फादर के साथ उन जितने भी पैसेंजर्स हैं जो सर्वाइवर्स थे, टोटल 9 सर्वाइवर्स थे वहाँ पर मौजूद, और ग्रेस डार्लिंग ने उन सबको रेस्क्यू किया, अपनी जान पर खेल के उन्हें बचाया. ठीक है, ये स्टोरी थी ग्रेस डार्लिंग की जो कि पेश आई थी ग्रेस डार्लिंग के साथ 1838 में. एंड यू हैव टू रिमेंबर ऑल द ईयर्स अबाउट द चैप्टर के कौन से ईयर में कौन से इंसिडेंट पेश आया था, जो भी कुछ हुआ था आपको वो सारे जो है ईयर्स याद रखने हैं. ठीक है, एंड नाउ वी विल रीड द चैप्टर, सो यू हैव टू रीड विद मी at your home again and again so that you could improve your reading. Okay, and now start read with me. First of all you will write this
paragraph, this is a true story of the bravery of Grace Darling, a young woman who risked her own life to save others. ये एक true story है Grace Darling के बारे में, जो कि एक young girl थी, उसने अपनी जान पर खेल के दूसरों की जान बचाई. She was born on November 24, 1815, and she moved to Longston Lighthouse off the coast of Northumberland when she was 10 years old. Her father, Mr. William Darling, was the lighthouse keeper. जो Grace Darling है वो November 24, 1815 में पैदा हुई थी, और उसके बाद उसके फादर जो है वो अपने फादर के साथ लॉन्गस्टन लाइट हाउस में चली गई जब वो सिर्फ 10 साल की थी. ठीक है, उसके जो फादर हैं मिस्टर विलियम डार्लिंग, वो लाइट हाउस कीपर थे वहां पर. इसके बाद यहां से देखिए, ऑन अ डार्क स्टोमी नाइट इन 1838 अ शिप कॉल्ड द फोरफर्शायर वॉज ऑन अ वॉयज फ्रॉम हुल टू ड्यूंडी. एक तूफानी रात थी, और ये वाकया है 1838 का, जब एक शिप जिसका नाम फोरफर्शायर था वो अपने सफर पे निकली थी, और वो जो सफर था वो था हुल, एक जगह है वहां से ड्यूंडी की तरफ. ठीक है, कैप्टन हम्बल वॉज द इंचार्ज ऑफ द शिप एंड ही न्यू दैट वन ऑफ द इंजन्स वॉज लीकिंग स्लाइटली, बट ही डिडंट थिंक इट वॉज टू सीरियस. उस जो शिप है फोरफर्शायर, उसके जो कैप्टन थे, जो इंचार्ज थे, उनका नाम था कैप्टन हम्बल, और वो जानते थे पहले से कि जो शिप है उसका एक इंजन स्लाइटली लीक कर रहा है, लेकिन उन्होंने इस चीज को सीरियसली नहीं लिया. द विंड ग्रू स्ट्रॉन्गर एंड द वेव्स ग्रू इनॉर्मस. जैसे ही वो अपने सफर पे निकले तो अचानक से हवाएं तेज हो गई और लहरें भी बहुत ज्यादा ऊंची होने लगी. एंड बोथ इंजन सडनली स्टॉप, और जो शिप के दोनों इंजन थे वो अचानक से बंद हो गए. द शिप बिगेन टू ड्रिफ्ट, इट वॉज टॉस्ड अबाउट ऑन द फ्रोशियस सी एंड द कैप्टन न्यू दे वर इन टेरिबल ट्रबल. उसके बाद जो शिप थी उसने हवा के रुख पे बहना शुरू कर दिया, और उस वक्त कैप्टन हम्बल ये समझ गए थे कि अब वो बहुत ज्यादा खतरे में पड़ चुके हैं. ही वॉज रिलीव टू सी अ फेंट लाइट ऑन द शोर विच ही थॉट वॉज कमिंग फ्रॉम द आइलैंड ऑफ इनर फैन. उसके बाद उन्होंने कुछ दूर पे एक मध्यम सी लाइट देखी, और वो उस वक्त बहुत ज्यादा जो है कि सेटिस्फाइड हो गए कि चले हम जो है वो किसी आइलैंड के करीब पहुंच गए और हम सेव हैं, या हम बच जाएंगे. बट इट वॉज नॉट कमिंग फ्रॉम द आइलैंड, इट वॉज कमिंग फ्रॉम द लॉन्गस्टन लाइट हाउस विच वॉज देयर टू वॉर्न शिप्स ऑफ द डेंजरस रॉक्स. लेकिन मिस्टर जो कैप्टन हम्बल जो थे वो रॉन्ग थे, क्योंकि वो जो लाइट थी वो किसी आइलैंड से नहीं बल्कि लॉन्गस्टन लाइट हाउस से आ रही थी, जिसका मतलब ये था कि वो वार्न करने के लिए थी कोई भी शिप उस जगह से या लाइट हाउस से फासले पर रहे, क्योंकि वहां पर डेंजरस रॉक्स हैं. विद इन मिनट्स द शिप हैड स्टक द रॉक्स फोर्सफुली एंड वॉज बिगनिंग टू सिंक. और कुछ ही देर में जो शिप थी उसने वो रॉक से टकरा गई और उसने डूबना शुरू कर दिया. द कैप्टन हिज वाइफ एंड सम ऑफ द पैसेंजर्स मैनेज टू क्लिंग टू द रॉक्स एंड हैंग ऑन ड्यूरिंग द लॉन्ग एंड स्टोमी नाइट. उसके बाद कैप्टन, उनकी वाइफ और जितने भी पैसेंजर्स उसमें शिप में मौजूद थे, उन्होंने बाहर आकर, शिप से बाहर आकर जो रॉक्स थे उन पे चढ़ना शुरू कर दिया, और वो सारी रात, जो तूफानी रात थी, वो पूरी रात उन पत्थरों पर चिमटे रहे. बट दे वर इन ग्रेट डेंजर, और वो उस वक्त बहुत ज्यादा जो है कि परेशानी में थे या खतरे में थे. एनी मोमेंट दे माइट बी ड्रैग्ड इनटू द सी बाय ह्यूज वेव्स विच क्रश्ड ओवर द रॉक्स. और किसी भी लम्हे कोई भी तेज जो वेव है या लहर है उनको घसीट कर पानी में ले जा सकती थी. एट डाउन द लाइट हाउस कीपर्स डॉटर Grace Darling वॉक अप एंड लुक्ड आउट टू हर विंडो. सुबह जैसे ही सुबह हुई, उसके बाद जो Grace Darling है वो, जो चूंकि वहां लाइट हाउस मौजूद थी, जब सुबह उसने उठ के विंडो से बाहर झांका तो उसने कुछ देखा. इन द डिस्टेंस शी सॉ व्हाट शी थॉट वर सील्स ऑन अ बिग रॉक्स. As it grew lighter, she realized they were not seals but people. She was horrified. अच्छा, उसने ये देखा कि
कुछ उसको ये फील हुआ जब उसने अपनी विंडो से बाहर झांका कि कुछ फासले पर रॉक्स पर कुछ सील्स मौजूद हैं या कुछ पानी की बिल्लियां मौजूद हैं, लेकिन जैसे ही थोड़ी सी रोशनी और हुई उसको बिल्कुल क्लियरली जब उसने देखा तो उसको फील हुआ कि नहीं, वो सील्स नहीं बल्कि कुछ लोग वहां मौजूद हैं और बहुत खौफजदा हैं। ठीक है, द सी वॉज स्टिल वेरी रफ। मिस्टर डार्लिंग द लाइट हाउस कीपर सेड दैट ही कुड नॉट थ्रो आउट टू द रॉक्स, ही वॉज वेरी स्ट्रॉन्ग बट वन पर्सन वुड नेवर मैनेज इट। अच्छा, उसके बाद जब सुबह हुई तो सुबह तक भी जो समंदर था उसमें तूफान था और उसकी लहरें बहुत ज्यादा ऊंची थी, तो जब मिस्टर विलियम डार्लिंग तक ग्रेस डार्लिंग ये बात पहुंचाई तो मिस्टर डार्लिंग जो है पहले तो उन्होंने इस बात से इनकार कर दिया कि ये पॉसिबल नहीं है कि वहां पर जाकर यानी रॉक्स तक जाया जाए और पैसेंजर्स को बचाया जाए, क्योंकि लाइट हाउस में मिस्टर विलियम डार्लिंग अकेले थे और एक सिर्फ एक अकेले इंसान का वहां तक जाकर उनको बचाना या ये सब मैनेज करना ईजी नहीं है। ठीक है, ग्रेस डार्लिंग प्लीडेड विद हिम, those terrified people must be rescued, she said that they could both go। और उसने इंसिस्ट किया अपने फादर को बार बार कि ग्रेस डार्लिंग भी अपने फादर के साथ जाएगी, वो दोनों जाकर उन जितने भी लोग पैसेंजर्स हैं या सर्वाइवर्स हैं उनको बचाएंगे। इफ टू ऑफ देम रोड दे शुड बी एबल टू रीच द रॉक्स। एट फर्स्ट मिस्टर डार्लिंग सेड नो, ही डिडंट नॉट वॉन्ट टू पुट हिज डॉटर इन डेंजर। ग्रेस प्लीडेड शी कुड नॉट जस्ट स्टे इन द लाइट हाउस एंड वॉच दोज पुअर पीपल स्वेप्ट फ्रॉम द रॉक्स। ग्रेस डार्लिंग इस बात पर आमादा नहीं थी कि वो यहाँ पर रहे और उन लोगों को मरता हुआ देखे। उसने बार बार अपने फादर से रिक्वेस्ट की और फिर बिलाआखिर उसके फादर को उसकी बात माननी पड़ी। मिस्टर डार्लिंग फाइनली अग्रीड, इट वॉज डिफिकल्ट एंड डेंजरस टू गेट देयर स्मॉल बोट इन टू द सी एंड द फियर्स वेव्स नियरली सैंक इट बिफोर दे रीच द रॉक्स, बट दे वेंट ऑन विद नो थॉट फॉर देयर own safety, they had to rescue those terrified people. Mr. Darling agree हो गए जाने के लिए, but ये एक बहुत dangerous जो है कि सफर था, क्योंकि उनके पास boat भी बहुत छोटी थी जो कि maybe उतनी जो तूफान है या जो लहरें हैं उनका मुकाबला ना कर पाए और वो हो सकता है कि वो डूब जाए। ये सारे जो खदशात थे मिस्टर डार्लिंग के जहन में थे, लेकिन फिर भी चूंकि ग्रेस डार्लिंग ने अपने फादर से रिक्वेस्ट की थी बार बार, तो उसकी रिक्वेस्ट को मद्देनजर रखते हुए उनके फादर को वहां तक जो सर्वाइवर्स तक जाना पड़ा उनको बचाने के लिए। ऑल 9 सर्वाइवर्स कुड नॉट बी रेस्क्यूड इन वन गो, दे द रोइंग बोट वॉज टू स्मॉल। सिर्फ एक ही दफा में सारे जो सर्वाइवर्स थे उनको एक ही बोट में लाना पॉसिबल नहीं था, क्योंकि जो बोट थी वो बहुत ज्यादा छोटी थी। ग्रेस एंड हर फादर हैड टू रो बैक टू द लाइट हाउस विद सम ऑफ देम, देन मेक द डेंजरस जर्नी बैक टू द रॉक टू द रेस्क्यू ऑफ द रेस्क्यू द अदर्स। उसके बाद एक दफा जो ग्रेस डार्लिंग और उसके फादर थे वो एक बोट में कुछ लोगों को लेकर आए, उसके बाद उन्होंने दोबारा से जो जितने लोग वहां मौजूद थे उनको रेस्क्यू करने के लिए दोबारा जाना पड़ा अपनी बोट लेकर। ग्रेस डार्लिंग एंड हर फादर बिकेम हीरोज, दे आर रिमेम्बर्ड टू दिस डे फॉर देयर ब्रेवरी इन सेल्फलेसली रिस्किंग देयर ओन लाइव्स टू सेव अदर्स। जो ग्रेस डार्लिंग है उसके फादर जो हैं वो इस इंसिडेंट के बाद हीरो बन गए थे, क्योंकि उन्होंने अपनी जान पे खेल के उन लोगों की जान बचाई थी और ये दिन उनकी बहादुरी के लिहाज से याद रखा जाएगा। ठीक है, अच्छा ये तो स्टोरी थी, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी एंड आई होप दैट यू मस्ट हैव अंडरस्टूड एंड यू हैव टू रीड दिस चैप्टर अगेन एंड अगेन एट योर होम एंड इम्प्रूव योर रीडिंग। एज आई टोल्ड यू बिफोर दैट सम टॉपिक्स वी हैव डिस्कस्ड इन द लास्ट वीडियो व्हिच वर words meaning MCQs and comprehension and comprehension too, but in this video we are going to discuss another topic which are vocabulary, spelling and class writing. But first of all we are going to talk about the vocabulary, and in the vocabulary we are having first of all synonyms. Okay, you can see here on the page number 110 in 110, okay, aap yahan dekh sakte hain the definition of synonym, or
अच्छा साइनोनिम कुछ डेफिनेशन है वो लिखने से पहले यू हैव टू राइट द हेडिंग ऑन द टॉप. आप वोकैबुलरी की हेडिंग डालेंगे जो भी आप काम करेंगे वट एवर यू आर डूइंग यू हैव टू पुट द हेडिंग ऑन द टॉप. ठीक है जो हेडिंग जरूर लाजमी होनी चाहिए. वोकैबुलरी में सबसे पहले यू हैव टू डू द वर्क ऑफ साइनोनियम. यू हैव टू राइट द डेफिनेशन. यू हैव टू पुट द हेडिंग लाइक डिफाइंड द साइनोनियम. ओके उसके बाद देन यू हैव टू राइट दिस डेफिनेशन. द डेफिनेशन इज साइनोनियम्स आर वर्ड्स विच मीन द सेम और नियरली द सेम. ऐसे वर्ड जो तकरीबन जिनके मीनिंग सेम होते हैं उन्हें साइनोनियम कहा जाता है. ठीक है जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल्स भी लिखे हुए हैं. यहाँ पर द शिप हैड स्टक द रॉक्स. द शिप हैड स्टक द रॉक्स एंड द नंबर टू इज द शिप हैड हिट द रॉक्स. ठीक है दोनों के मीनिंग्स नियरली सेम ही हैं. आफ्टर राइटिंग दिस डेफिनेशन यू हैव टू राइट द क्वेश्चन ऑफ वोकैबुलरी नंबर वन. द क्वेश्चन इज फाइंड द साइनोनियम्स इन द स्टोरी फॉर दिस वर्ड्स एंड फ्रेजेस. ठीक है ये जो वर्ड्स यहाँ पर लिखे हुए हैं आपके पास यू कैन सी हियर ऑन दिस पेज जितने भी वर्ड्स हैं देयर आर टोटल 10 वर्ड्स आर हियर. ठीक है आपको इन वर्ड्स के साइनोनियम लिखने हैं. ठीक है नियरली जो सेम वर्ड्स होंगे जिनकी मीनिंग सेम निकल रहे हैं वो वर्ड्स आपको यहाँ लिखने हैं. अंडरस्टैंड एंड आई हैव रिटन ऑल दीज वर्ड्स हियर. यू कैन सी हियर द नंबर वन इज जर्नी एंड द साइनोनियम इज वॉयज. ओके नंबर टू इज पैरलस मीन्स रिस्की. नंबर थ्री इज ह्यूज इनॉर्मस. नंबर फोर इज वाइल्ड एंड द साइनोनियम इज फ्रोशियस. एंड नंबर फाइव इज hold on to and the synonym is cling. And number six is far off and synonym is in the distance. And powerful, strong, begged, pleaded, frightened, terrified, saved, rescue. Okay these are the synonyms which you have to write in your copy and you can find all this word in your content solution. Okay after writing this in question number 2 in the vocabulary you have to use the new words in you have found in sentences of your own. Okay अच्छा अब आपको क्या करना है जो सेकंड क्वेश्चन है वोकैबुलरी में उसमें आपको सेंटेंसेस बनाने हैं लेकिन सेंटेंसेस आप कौन से वर्ड्स के बताएंगे ये सुन लीजिए क्लियरली कि ये जो वर्ड्स हैं ये जो वर्ड्स साइनोनियम के जो इसमें लिखे हुए हैं वो उन वर्ड्स के नहीं बनाना बल्कि जो हमने मीनिंग जो साइनोनियम लिए हैं वर्ड्स ये जितने भी साइनोनियम वर्ड्स आ रहे हैं यहाँ पर ऑल दीज 10 वर्ड्स. ओके आपको इन वर्ड्स के सेंटेंसेस बनाने हैं एंड जो सेंटेंसेस हैं वो आपको कॉन्टेंट सोल्यूशन मिल जाएंगे एंड यू हैव टू कॉपी ऑल दीज वर्ड्स एंड सेंटेंसेस. ओके नाउ After completing the vocabulary, we will move towards the spelling on page number 113, and you can see here on this page spelling. ठीक है अच्छा इसमें यहाँ पर जो spelling है there are two questions are here and the number one is add IBA to each of these to make adjectives. यहाँ जितने भी वर्ड्स लिखे हुए हैं आपको यहाँ कुछ ब्लैंक्स नजर आ रही हैं इसमें आपको यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में लिखा है IBL ऐड करना है टू मेक एडजेक्टिव्स और इट्स क्वाइट इजी डिफिकल्ट नहीं है बस जितने भी वर्ड्स हैं लाइक हॉरिबल हॉरिबल को वर्ड कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ IBLE ऐड करना है. ठीक है नंबर टू इज क्रेडिबल. क्रेडिबल के लिए IBLE ऐड करेंगे इस तरह से कंप्लीट वर्ड आपका जो एडजेक्टिव है वो कंप्लीट हो जाएगा. नंबर थ्री इज विजिबल इसी तरह से नंबर फोर है पॉसिबल. नंबर फाइव इज रीजनेबल. नंबर सिक्स सेंसिबल. सेवन इज लिजिबल एंड नंबर एट इज ऑडिबल एंड नंबर नाइन इज एडिबल एंड नंबर टेन एक्सेसिबल. ठीक है ये सारा जितना भी वर्क है यू कैन फाइंड इन कॉन्टेंट सोल्यूशन एंड आफ्टर दिस आफ्टर कंप्लीटिंग स्पेलिंग वन यू हैव टू डू द वर्क ऑफ स्पेलिंग नंबर टू. स्पेलिंग नंबर टू यू कैन सी हेयर देर आर सम सेंटेंसेज आर हेयर. ठीक है कुछ सेंटेंसेज यहाँ पर लिखे हैं या फिर आप डेफिनेशन कह सकते हैं. अच्छा वेन यू विल रीड ऑल दिस सेंटेंसेज यू हैव टू पिक अप द मीनिंग
फ्रॉम दीज वर्ड्स. ओके, ये जितने भी वर्ड्स हैं इसकी जो मीनिंग है आप यहां से पिक करेंगे कि इसके मीनिंग एक्चुअली है कि लाइक नंबर वन इज एबल टू बी हर्ड. एबल टू बी हर्ड मीन्स के सुनने के काबिल. कौन सी चीजें होती हैं जिन्हें हम सुनते हैं या सुनने के काबिल होती हैं? तो जो वर्ड यहां पर हम एड करेंगे दिस इज ऑडिबल. ठीक है, इसी तरह से जितने भी सेंटेंसेस हैं लाइक देर आर टोटल 10 सेंटेंसेस आर हेयर एंड यू हैव टू एड द मीनिंग्स ऑफ दिस वर्ड्स आफ्टर दिस एंड यू कैन फाइंड ऑल दिस मीनिंग्स एंड ऑल दिस करेक्ट वर्ड्स इन योर कॉन्टेंट सोल्यूशन. ओके, एंड आफ्टर दिस स्पेलिंग नाउ वी हैव टू मूव टूवर्ड्स द क्लास राइटिंग. And in class writing, which you can find on page number 114. And whatever you what you have to do here, there are two questions are here. The first one is read the notes together. यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ four notes लिखे हैं Grace Darling की जो biography है या उसकी जो life में जो जो भी चीजें हुई है starting से. ठीक है, उनके बारे में complete information है, but ये जो information है वो notes की सूरत में है. And आपको क्या करना है कि ये नोट्स रीड करने के बाद यू हैव टू मेक द पैराग्राफ ऑफ दिस नोट्स. ठीक है, लाइक नंबर वन इज यहां पर जो फर्स्ट जो नोट है वो ग्रेस डार्लिंग के स्टार्टिंग पीरियड जो है लाइक डेट एंड प्लेस ऑफ बर्थ. सही है, मतलब उसकी जो डेट है और जो प्लेस है वो कहाँ पैदा हुई उसके बारे में लिखा है लाइक नवंबर 24, 1815 एंड ग्रैंड फादर्स कॉटेज इन नॉर्दम्बरलैंड. यहाँ पर जस्ट शॉर्टली उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दी गई है एंड नाउ यू हैव टू मेक द कंप्लीट पैराग्राफ. लाइक आप इस तरह से कंप्लीट करेंगे कि शी वॉज बॉर्न ऑन नवंबर 24, 1815 एंड इन ग्रैंड फादर्स कॉटेज इन नॉर्दम्बरलैंड. ठीक है, इसी तरह से आपको जितने भी आगे फोर नोट्स हैं उन्हें कंप्लीट करना है एंड कन्वर्ट करना है इन पैराग्राफ में. अंडरस्टैंड, एंड यू कैन फाइंड ऑल दीज फोर पैराग्राफ्स इन योर कॉन्टेंट सोल्यूशन. और जिस अंदाज में वो कॉपी किए गए हैं या कॉन्टेंट सोल्यूशन आपको दिए गए हैं सेम यू हैव टू डू दिस द कॉपी द वर्ड इन द सेम वे. ठीक है, लाइक जिस तरह से भी ये फोर हेडिंग्स हैं फर्स्ट यू हैव टू राइट द हेडिंग ऑन द टॉप. उसके बाद आप यहां से नोट कॉपी करेंगे. नोट कॉपी करने के बाद यू हैव टू पुट द हेडिंग ऑफ पैराग्राफ एंड देन यू विल राइट द पैराग्राफ अकॉर्डिंग टू दिस नोट. अंडरस्टैंड, द वर्क इज कंप्लीटेड एंड नाउ योर यूनिट नंबर 13 ग्रेस डार्लिंग हैज बीन कंप्लीटेड एंड आई होप दैट यू मस्ट हैव अंडरस्टूड दिस चैप्टर एंड ऑल द रीडिंग्स एंड समरी एंड द टॉपिक्स I have cleared you and the today's topic which we have learned that was vocabulary, spelling and class writing and now the chapter has been completed and in the next video we are going to start the next chapter and but I'm mention again I'm telling you again that you have to do the work properly. ठीक है, आपका जो वर्क है वो सारा प्रॉपर होना चाहिए, हेडिंग्स प्रॉपर होनी चाहिए सारी एंड उसमें कोई किसी भी किस्म की मैसी वर्क नहीं होना चाहिए. इसके बाद आपकी जो डायरी है उसको जरा नोट कर लीजिए. एंड नाउ द होमवर्क इज फर्स्ट यू हैव टू रीड यूनिट नंबर 13 अगेन एट योर होम विद ट्रांसलेशन. ओके, उसके बाद द नंबर 2 इज ड्रॉ द मैप ऑफ द सी ऑन पेज नंबर 108. You can see here. ये जो मैप बना हुआ है पेज नंबर 108 पे यू हैव टू ड्रॉ दिस मैप ऑन द कॉपी. ओके, इस मैप को आपको कॉपी करना है और नीट एंड क्लीन होना चाहिए, सफाई से कॉपी कीजिएगा. ठीक है, ये आपके दो होमवर्क थे विच यू हैव टू कंप्लीट एंड नाउ दैट्स इट. इन नेक्स्ट वीडियो वी विल स्टार्ट द नेक्स्ट चैप्टर. टिल देन गुड बाय, अल्लाह हाफिज़.